अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये हमारे पास जो है एक हवावे का टैबलेट है जिसमें जो है साउंड नहीं आ रहा था, जिसमें जो है बेल वगैरह नहीं बजती थी और लाउड स्पीकर हमारा नहीं काम कर रहा था। तो ये पूरा मॉड्यूल है, इसमें ये स्पीकर लगा हुआ है, इसमें एंटीना भी है, कैमरा भी इसी के ऊपर बैठता है। तो इसको मैंने खोला और इसके स्पीकर को मैंने मल्टीमीटर से चेक किया है तो ये बिल्कुल सही बता रहा है, और मैंने इसकी जो ये रिबीन है ये भी बिल्कुल सही दिखा रही है। तो इसमें मसला जो मेरे ख़्याल से है वो ये है कि इसमें ये जो इसकी पिनें हैं ये यहाँ पर टच नहीं हो रही होंगी, तो इसलिए मैंने इन पिनों को जो है इस सुई की मदद से जो है यहाँ से बाहर निकाल दिया है। तो अब ये इंशाल्लाह यहाँ पर टच होंगी और आवाज़ आना शुरू हो जाएगी इंशाल्लाह। तो अभी देखते हैं हम। और देखिए मेरे में आए थे। करंट लगा दोगे बाद में दे देना। ये देख रहे हैं दोस्तों, इसकी बेल बजना शुरू हो गई। तो मसला वही था जो मैंने आपको बताया कि जी इसका स्पीकर जो है उसकी जो है पिनें जो है इंटरफेस से जो है टच नहीं हो रही। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।